इस आदमी को सिर्फ घंटी बजाने के लिए हवा में क्यों उछाला जा रहा है? क्योंकि यह कोई आम घंटी नहीं है। कांसे की बड़ी घंटियों का वजन हजारों पाउंड हो सकता है, इसलिए उन्हें हिलाना बहुत मुश्किल होता है। इसलिए हाथों की ताकत का इस्तेमाल करने के बजाय पारंपरिक घंटी बजाने वाले मोमेंटम बनाने के लिए अपने पूरे शरीर के वजन का इस्तेमाल करते हैं। एक बार जब घंटी हिलने लगती है तो उसमें इतनी ताकत आ जाती है कि वह बजाने वाले को जमीन से ऊपर उठा सकती है। हर बार हिलने पर घंटी के अंदर लगी जीभ यानी क्लैपर घंटी से टकराती है, जिससे एक गहरी और जबरदस्त आवाज निकलती है।